हेलो गाइस, कैसे हैं? मैं हूँ आपका दोस्त अमर और आप देख रहे हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल एक्सपेरिमेंट ट्यूब को। तो आज क्या करेंगे, ये देखिए, ये बनाया हमने क्या, ये रॉकेट है और इसके चारों तरफ बिजली बम चिपका दिए। फिर देखते क्या होता है, इसको चलाते। तो एक छोटा है रॉकेट और एक बड़ा है। तो ये बड़ा तो जरूर ऊपर जाएगा, लेकिन छोटे का कुछ मालूम नहीं। तो पहले छोटा छोड़ते फिर बड़ा। छोटा रॉकेट तो उसका वजन नहीं झेल पाया, लेकिन अब बड़े रॉकेट के साथ करते हैं तो उड़ेगा ही पक्का। चलिए। तो गाइस कमाल हो गया, ऐसा सोचा भी नहीं था। और कैसे लगे आपको वीडियो? अगर अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। आगे ऐसी वीडियो देखने चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।